हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छी और बहुत अलग सी घरेलू नुस्खे वाली अदरक की रेसिपी शेयर करूंगी जो आपको बहुत पसंद आने वाली है। और इस टाइम सर्दियों का मौसम चल रहा है तो हमारे घर में किसी न किसी को खांसी सर्दी ज़रूरी हुई होगी, बड़े बूढ़े बच्चों को। तो ये रेसिपी बहुत फ़ायदेमंद है और बहुत जल्दी असर करती है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने ये अदरक ले लिया है। तो इतना बड़ा मैंने टुकड़ा ले लिया है। अब इसे हम क्या करते हैं, चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। ऑन कर लिया। अब इस पर हम इसे रख लेंगे और इसे हमें भूनना है अदरक को, बहुत ज़्यादा नहीं, बस इसे हमें घुमा घुमा के इसे भूनना है। तो ऐसे ही हम इसे भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। इसका कलर देखिए ये हो रहा है। तो अभी हमें और भूनना है जब तक कि अच्छे से थोड़ा भून नहीं जाए। तो अभी इसे हम भूनने देते हैं। इसे हम सब साइड से बहुत अच्छे से भून लेंगे और फिर इसका हम छिलका निकाल लेंगे। तो ये रेसिपी बहुत ही अच्छी है और बहुत फ़ायदा करती है। तो ये हो गई है, भुन गई है, बस थोड़ी सी और हो जाएगी। उसके बाद बिल्कुल इसे हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसका छिलका निकालेंगे। तो हमें ऐसे ही चाहिए बिल्कुल। तो ये भुन गई है अच्छे से, बहुत अच्छे से हमारी अदरक। तो अब ये बिल्कुल हो गई है, देखिए आप। तो बिल्कुल हमें ऐसे ही चाहिए। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इसका छिलका निकालते हैं हम। तो अदरक भुनने के बाद अदरक ठंडी हो गई। तो इसे हम पानी में ऐसे करके डाल देते हैं। इसे पानी में डालने से छिलका जल्दी से निकल जाएगा। तो इसे हम पानी में डाल के उसके बाद मैं छिल के आप लोगों को दिखाती हूँ। हम निकाल लेते हैं। तो इसे मैंने छिल लिया। अब इसे हम अच्छे से वॉश कर लेते हैं। वॉश करके इसे अब हम पीसेंगे। तो इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और इसे अब हम पीस लेते हैं। तो मैं पीसने के बाद आप लोगों को दिखाती हूँ बिना पानी के हमें पीसना है। तो अब हमने एक पैन ले लिया और अदरक को जो हमने पीस के रखा था इसे डाल देते हैं पैन में। और ये मैंने एक पूरा गुड़ लिया है क्योंकि अदरक से ज़्यादा हमें गुड़ लेना है। और डाल के इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि ये गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाए। तो हम इसे चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद इसे हम आपको दिखाते हैं कि बहुत ही अच्छा और बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही थी। बहुत ही ज़बरदस्त सा बना था। तो अभी ये बस हमें ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे इसे मिक्स करते हुए चलाते रहना है। तो देखिए दोनों मेल्ट हो गए अच्छे से। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डालते हैं तो आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें मैंने डाल दिया 1 चम्मच अजवाइन का पाउडर, आधा चम्मच छोटी इलायची का पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। और इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। तो ये हमारे गले के लिए बहुत फ़ायदा करता है ये सब चीज़ें, और बहुत जल्दी हमारी सर्दी खांसी ठीक हो जाती है। तो एक बार ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत फ़ायदा करेगी। और इसमें आधा चम्मच डालेंगे देसी घी, ये भी बहुत अच्छा होता है। तो इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जब तक कि ये बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाता है, तब हम इसे बनाएंगे। तो अब ये देखिए थोड़ा थोड़ा ड्राई हो रहा है, अभी और होने देते हैं। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो गया, बिल्कुल सूख गया है और बहुत ही कम हो गया है। इसको पकाते पकाते बिल्कुल कम हो जाता है। तो ये बिल्कुल तैयार है। तो अब इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। उसके बाद मैं इसे बनाते हुए आप लोगों को दिखाती हूँ। तो मैंने हाथ में ऑयल लगा लिया, ये ठंडा हो गया। तो अब इसे हम बिल्कुल लड्डू की तरह बना लेते हैं, ऐसे राउंड राउंड करके। तो ऐसे ही हम सारा बनाएंगे। तो इसे मैं बना रही हूँ जिंजर कैंडी। तो उसके लिए ये हम ऐसे करेंगे। उसके बाद ये शुगर पाउडर है तो इसमें हम कोट कर लेंगे इसे अच्छे से। और करने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे। तो दूसरा भी हम ऐसे ही बनाएंगे। तो मैं ऐसे ही सारा बना लेती हूँ, इससे इसका टेस्ट भी और अच्छा हो जाएगा और देखने में बिल्कुल अच्छा लगेगा।
तो ये देखिए मैंने दूसरा भी ऐसे ही कर लिया है। आप भी ऐसा कीजिएगा, ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। तो मैंने बना लिया है, मैं सारा बना के उसके बाद आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने बना लिया है जिंजर कैंडी। बहुत ही टेस्टी बनी है और बहुत अच्छी सी बनी है। एक बार ज़रूर ये मेरी रेसिपी ट्राई कीजिएगा और मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।